दोस्तों हमारे पास आई है स्प्लेंडर प्लस BS6 है दोस्तों। इसमें दिक्कत है दोस्तों, बहुत ज़्यादा जो है इंजन आवाज़ कर रहा है। अभी आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों, आवाज़ भी सुना रहा हूँ दोस्तों। इसमें देखिएगा आवाज़ बहुत तेज़ी से आ रहा है दोस्तों इंजन से। इसमें क्या दिक्कत है अभी देख सकते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों आवाज़ कैसे कर रहा है गाड़ी ये। इसमें क्या दिक्कत है अभी आपको दिखाऊंगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, आप वीडियो में बने रहिए दोस्तों। अभी आपको इसकी आवाज़ दिखाऊंगा, सुनाऊंगा और क्या दिक्कत है उसे भी आपको दिखाऊंगा। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले हम इसे टाइमिंग चेन को चेक करेंगे दोस्तों। इस कवर को जो निकालने के बाद, यहाँ से निकालने के बाद जो टाइमिंग कवर है दोस्तों, यहाँ से हटाने के बाद देखेंगे पहले टाइमिंग चेन कितना लूज है या टाइट है दोस्तों। ये लूज लग रहा है लूज है दोस्तों। सबसे पहले हम इसी को निकाल के जो है चेक करना दोस्तों में इसमें क्या दिक्कत है दोस्तों। ठीक है, क्योंकि इतना ज़्यादा लूज नहीं होना चाहिए। अभी नई गाड़ी है दोस्तों। बाकी दोस्तों अभी मैग्नेट कवर खोल ले रहा हूँ। खोलने के बाद अभी आपको दिखाऊंगा दोस्तों में इस सॉकेट को छटकाएंगे, यहाँ से जो है डिस्कनेक्ट करेंगे दोस्तों हम। ठीक है दोस्तों, सॉकेट छटक गया। अब 8 नंबर जितने पेज है दोस्तों ये बोल्ट लगा हुआ, सारे बोल्ट हम खोलेंगे इसे दोस्तों। सारे बोल्ट हम 8 नंबर है ये, सारे बोल्ट हम खोलेंगे इसे। ठीक है, अभी खोलने के बाद आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे देखिए 8 नंबर एक बोल्ट लगा हुआ है। इसे जो है खोलने के लिए हमें 8 नंबर ट्यूब आना लग नहीं पाएगा, तो आपको जो है इस लीवर को निकालना पड़ेगा सबसे पहले। यहाँ 10 नंबर बोल्ट लगा हुआ है, यहाँ बोल्ट खोलने के बाद तब इसे निकालना पड़ेगा दोस्तों, तभी ये लगे यहाँ से खुल पाएगा दोस्तों, तभी औजार लग पाएगा दोस्तों। नहीं तो लगेगा नहीं। देखिए दोस्तों तभी लग रहा है यहाँ से। देखिए बोल्ट खुल चुका है दोस्तों सारा बोल्ट। इसे हम निकाल ले रहा हूँ। निकालने के बाद इस चैम्बर को भी बाहर करेंगे हम। दोस्तों हमें इस चैम्बर को, मैग्नेट चैम्बर को निकालेंगे। दोस्तों जब इसे चैम्बर खोलेंगे तो खोलते समय आप एक भगोना या तसला, कोई जो आपके पास औजार हो निकालने वाला, तेल नीचे रख लीजिएगा, क्योंकि यहाँ से तेल गिरता है दोस्तों। ठीक है, देखिए दोस्तों ये निकल चुका है। इसे बाहर हम निकाल रहे हैं। देखिए दोस्तों निकल चुका है ये। दोस्तों हमें इसे मैग्नेट को खोलने के लिए जो 14 नंबर बोल्ट लगा है दोस्तों, इसे खोलने के लिए एक लगपाना या कोई और आपके पास औजार होगा। तो यहाँ देखिए जितनी दांती फंसी बनी हुई दोस्तों, इसमें कहीं भी फंसा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे सपोर्ट लगा के फिर यहाँ से 14 नंबर बोल्ट की हैंडल या जो 17 नंबर लगा हुआ है दोस्तों, इसमें 17 नंबर नट लगा हुआ है। यहाँ पे फंसाने के बाद दोस्तों हम इसे खोलेंगे दोस्तों। ठीक है, देखिए यहाँ से आसानी से खुल जाएगा दोस्तों। कहीं टाइमिंग चेन वगैरह में मत फंसाइएगा कभी भी। आप यहाँ से लगा के जुगाड़ से रोक सकते हैं दोस्तों। खुल जाएगा ये। खुलने के बाद यहाँ कूलर लगाएंगे दोस्तों। एक आता है मैग्नेट कूलर, देखिए दोस्तों सुपर स्प्लेंडर के नाम से आएगा दोस्तों। सुपर स्प्लेंडर के नाम से आएगा, इससे खुल जाएगा दोस्तों। तो इसमें टाइट करने के बाद इससे हम चोट मारेंगे दोस्तों। दोस्तों ये खुल चुका है। इसे जो है हम हल्का हल्का टाइट करके इसे यहाँ से निकाल देंगे।
निकालते समय ध्यान दीजिएगा दोस्तों। देखिए इसमें स्प्रिंग वो लगा हुआ है, दिखा रहा हूँ दोस्तों अभी आपको, ध्यान दीजिएगा क्योंकि यहाँ पे देखिए वन पे छर्रा लगा हुआ है दोस्तों। तो कितने जो सिस्टम बना रखा है कंपनी वाले ने, ये कंपनी सही नहीं दे रखा है दोस्तों। क्योंकि यहाँ से देखिए निकालते समय सारा छर्रा बाहर आ जा रहा है दोस्तों। जो पहले सिस्टम था वो सही था दोस्तों, क्योंकि उसमें छर्रा जल्दी गिरने नहीं पाता था, वो भी चेंज करते थे, सही से चेंज भी हो जाता था दोस्तों। इसे हम लगाने में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा जाएगा दोस्तों, ठीक है। बाकी आप ध्यान दीजिएगा, जो निकलेगा जहाँ पे सेम वैसे लगा दीजिएगा आप। सारी पत्ती निकल गई दोस्तों बाहर, देखिए। फिर 8 नंबर बोल्ट है दोस्तों, यहाँ लॉक लगा हुआ टाइमिंग चेन पे, इसे भी निकालना हमें ज़रूरी है दोस्तों। इसे निकालने के लिए लॉक ग्लास की ज़रूरत है दोस्तों। ऐसे लॉक ग्लास रहेगा दोस्तों, इससे जो है निकलेगा दोस्तों ये। और पिन पेचकस से भी निकल जाता तो थोड़ा यहाँ से टेढ़ा हो जाता दोस्तों। दोस्तों ये निकल गया लॉक। लॉक निकालने के बाद 8 नंबर कोटी से इसे हम खोलेंगे। फिर दोस्तों से हम बाहर निकाल देंगे टाइमिंग चेन के साथ में। दोस्तों इसमें अब देखना क्या है, क्या दिक्कत इसमें है, जो कि टाइमिंग चेन देखिए बहुत ज़्यादा लूज है। ये पंप नहीं काम कर रहा दोस्तों। जो टाइमिंग चेन का पंप है लगा हुआ है टाइमिंग चेन को टाइट करने के लिए, ये काम नहीं सही टाइट कर रहा दोस्तों। देखिए फिर ही चल रहा है दोस्तों। दोस्तों ये टाइमिंग चेन काम करता, सॉरी ये पंप काम करता तो टाइमिंग चेन टाइट रहता दोस्तों, आवाज़ कम आती। यही दिक्कत है दोस्तों। तभी देखिए यहाँ पे दबाने से पता चल रहा है दोस्तों कि लूज है, काम नहीं कर रहा है। इस पंप को नया डालना पड़ेगा दोस्तों, जहाँ तक लग रहा है, क्योंकि ये एकदम नहीं काम कर रहा। इसके लिए हमें 14 नंबर की गोटी की ज़रूरत है दोस्तों। गोटी हैंडल यहाँ से जो है स्पैनर से भी खुल सकता है दोस्तों। खोलने के बाद चेक करेंगे दोस्तों क्या दिक्कत है उसमें, आपको दिखाएंगे भी। दोस्तों इसे हमें चेक करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा पेट्रोल लेना पड़ेगा एक डब्बे में, इसमें डालना दोस्तों। यहाँ से जहाँ से पूरे स्प्रिंग लगता है दोस्तों नीचे की साइड से, इसमें हम तेल डालेंगे दोस्तों, ठीक है। देखिए दोस्तों इसमें जो है पेट्रोल रुक नहीं रहा दोस्तों, सारा पेट्रोल जो है नीचे गिर जा रहा है, इसमें भर नहीं रहा दोस्तों। देखिए डालते रहेंगे नीचे गिरता रहेगा दोस्तों। देखिए इसमें पेट्रोल रुक नहीं रहा है, इसमें तेल पेट्रोल जो है रुक जाना चाहिए, एकदम पूरा भर जाना चाहिए, यहाँ से लीक नहीं होना चाहिए दोस्तों। यही दिक्कत है दोस्तों, ये ख़राब हो रखा है, इसे हम नया डालेंगे। और उस रबड़ को भी नया डाल देंगे दोस्तों, क्योंकि ये भी जो है दब चुका है। आपको नया दिखा रहा हूँ दोस्तों, उसमें जो है तेल रुकेगा। आएगा दोस्तों ये 90 रुपये का आएगा। आप देखिए इसे जो है अभी आपको इसमें रोक के हम दिखाएंगे दोस्तों। देखिए दोस्तों ये हमारे पास पुराना है, ये हमारे पास नया है दोस्तों। इस नए वाले में भी तेल हम डाल के आपको दिखाएंगे। देखिए दोस्तों इसमें भरा हुआ है तेल, गिर नहीं रहा है। देखिए दोस्तों इसमें तेल भरा हुआ है, इसमें देखिए तेल भरा हुआ है, और जैसे इसमें हम डालेंगे गिर जाएगा सारा दोस्तों। देखिए इसमें भर नहीं रहा है दोस्तों, ये लीक हो चुका है, ख़राब हो गया दोस्तों। इसमें देखिए भरा पड़ा हुआ तेल नहीं गिरेगा। ये दोस्तों नए वाला सही है, पुराने वाला ख़राब हो रखा है, इसे हम नया डालेंगे दोस्तों, ठीक है। आप ऐसे चेक कर सकते हैं, कभी भी आपको चेक करना होगा तो ऐसे चेक कर सकते हैं दोस्तों आप। बाकी आप इस वीडियो में देखिए कैसे मैं लगा रहा हूँ, ठीक है दोस्तों। सब कुछ सही होने पे आप नया लगाएंगे तो कुछ रबड़ भी दोस्तों साथ में लगा दीजिएगा, क्योंकि वो भी ख़राब हो जाता है दोस्तों। इसे हम नया लगा के इसमें अभी फिट करेंगे, अभी नहीं फिट करेंगे क्योंकि इस टाइमिंग चेन को हमें चेंज करना है, इसलिए क्योंकि ज़्यादा देखिए लूज चलने पे ये कट चुका है, बहुत ज़्यादा लूज है दोस्तों। आइए मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पास से दिखाता हूँ दोस्तों इसमें क्या दिक्कत है। देखिए दोस्तों इसमें जो है टाइमिंग चेन बहुत ज़्यादा लूज है। जब यहाँ पे हम उस पंप नया लगा के जो है टाइट करेंगे दोस्तों, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं बहुत थोड़ा सा गैप बच रहा है। देखिए दोस्तों
बहुत थोड़ा सा गैप बच रहा है यहाँ पे। ये जो है जब हम टाइट करेंगे तो टाइमिंग चेन बहुत जल्दी लूज हो रखा है, तो और ज़्यादा लूज होगा तो फिर हमें दोबारा खोलना पड़ेगा। इसलिए जो है ज़्यादा महंगा नहीं आता, 30-40 रुपये का, 130-40 रुपये का आता है, सॉरी दोस्तों, 130-40 रुपये का आएगा। इसी वक्त हम साथ में डाल देंगे तो कभी जल्दी टाइमिंग चेन ख़राब होने का चांस नहीं रहेगा और जल्दी ख़राब नहीं होगा, चलता रहेगा दोस्तों, ठीक है। अब थोड़े के लिए जो दिक्कत पड़ जाएगा फिर खोलना पड़ेगा दोस्तों, तो इसी वक्त हम डाल देंगे। और कभी ऐसा दिक्कत होगा बहुत ज़्यादा लूज रहेगा, टाइमिंग चेन बहुत ज़्यादा लूज होगा दोस्तों, तो आप उसी टाइम जो है आप चेंज कर दीजिएगा, ठीक है दोस्तों, क्योंकि नहीं तो आपको दोबारा खोलना पड़ेगा तो अच्छी बात नहीं रहता बार बार इंजन खोलना, ठीक है। इसे हम चेंज करेंगे अभी आप इस वीडियो में देख सकते हैं दोस्तों, ठीक है। 8 नंबर बोल्ट दोस्तों आगे लगा हुआ, इसे भी खोलेंगे। यहाँ 10 नंबर लगा, इसे खोलेंगे। यहाँ पे बड़े वाला रूलर चलता है दोस्तों, अभी आपको निकाल के दिखाएंगे दोस्तों, ऐसे वीडियो में बने रहिए दोस्तों। दोस्तों ये 10 नंबर है, बोल्ट इसे भी खोलेंगे। यहाँ बड़ा रूलर लगता है दोस्तों टाइमिंग चेन के बीच में, ये 8 नंबर का है, इसे भी निकाल देंगे दोस्तों। दोस्तों यहाँ से हम टाइमिंग चेन को पहले निकाल लेंगे, जो अगला गियर है टाइमिंग चेन का दोस्तों, टाइमिंग चेन प्लेट यहाँ से निकालने के बाद टाइमिंग चेन को हम इधर खींचेंगे, तो जो अंदर वाला रूलर है दोस्तों वो बाहर निकलेगा। दोस्तों इसे देखना आपको सही है कि नहीं, कैसे पता चलेगा। ये जो ब्रेकर टाइप में बना हुआ दोस्तों, देखिए ब्रेकर टाइप में इसे देखना है कि नहीं है। जो तो नहीं रहेगा तो जान लीजिए दोस्तों ख़राब है, और रहेगा तो जान लीजिए सही है। कभी काल ये हार्ड भी हो जाता है दोस्तों, तब भी आप चेंज कर दीजिएगा, क्योंकि जो है दबाव बढ़िया नहीं लेगा टाइमिंग चेन का, तो स्लिप होता तभी भी झंझनाट की आवाज़ आती है दोस्तों, ठीक है। अभी बाकी तो सही है, अभी नया है, बाकी टाइम चैन ही लूज था तो उसे हम नया डाल देंगे अभी। और पंप ख़राब था तो पंप हम नया लगाएंगे दोस्तों, ठीक है। देखिए दोस्तों हमारे पास एक नया टाइमिंग चैन है, रोलन का है दोस्तों, मोटे कड़ी वाला है, क्योंकि हम मोटा इसलिए डालते हैं दोस्तों, जैसे काफ़ी दूर चलाने के बाद आने पर पता चलता है गाड़ी झंझनाट की आवाज़ आती रहती है, जो तो हम ऐसे आवाज़ ना आने पाए तो हम थोड़ा सा मोटा डालेंगे, इससे जो है जल्दी आवाज़ आती नहीं दोस्तों, ठीक है। पतला टाइमिंग चेन जो ज़्यादा आवाज़ करती है दोस्तों चलाने पे, अभी आपको इस वीडियो में सुनाएंगे इसकी आवाज़। दोस्तों टाइमिंग चेन डालते समय आप जो है हल्का से देखिए, यहाँ पे अभी ऐसे डालेंगे तो नहीं आएगा दोस्तों, ठीक है। हल्का से यहाँ से देखिए दोस्तों, यहाँ से हल्का से ऐसे मोड़ेंगे, ठीक है। मोड़ने के बाद तब यहाँ से हम डालेंगे, ठीक है दोस्तों। इसमें करंट में फंसाएंगे, यहाँ पे फंसाने के बाद देखिए दोस्तों आसानी से लग जाता है दोस्तों। देखिए दोस्तों यहाँ लग चुका है। यहाँ पे जो इसका रॉड होता है दोस्तों 10 नंबर का, यहाँ पे ऐसे लगा देंगे। ये जो पुश दोस्तों टाइमिंग चेन रूलर बड़े वाला, यहाँ पे जो है हम ऐसे जैसे निकाले थे यहाँ से, ऐसे यहाँ से अंदर डालेंगे दोस्तों। ठीक है दोस्तों, देखिए यहाँ से हल्का से हम ऐसे थोड़ा दिक्कत आता है दोस्तों बैठाते समय, बाकी आग बैठाएंगे तो आसानी से बैठ जाएगा। देखिए दोस्तों यहाँ चला जाएगा अंदर। जाने के बाद दोस्तों आप एक काम करिएगा, टाइमिंग चेन यहाँ से आगे ऊपर की तरफ आप चढ़ा देंगे। ऐसे चढ़ाने पर क्या होता है, टाइमिंग चेन का जो डायरेक्शन है वो अपने जगह पे आ जाएगा। आने पे तब टाइमिंग चेन का जो अंदर वाला रूलर है हल्का से यहाँ से हम उठाएँगे। उठाने के बाद यहाँ पे जो अंदर सुराख लगा रहता है दोस्तों बना हुआ है, देखिए दोस्तों जो ये बोल्ट जाके उसके अंदर फंसेगा, जो ये बोल्ट इसके अंदर जाके फंसेगा। देखिए दोस्तों हल्का से आगे साइड करेंगे। करने के बाद यहाँ से हम बैठाते समय बस ध्यान दीजिएगा, इसमें बैठ जाना चाहिए दोस्तों, ठीक है। नहीं बैठेगा तो आपका टाइमिंग चेन फंसेगा दोस्तों, दिक्कत करेगा, जो है आवाज़ बंद भी नहीं होगा। इसे हम टाइट कर देंगे उसी टाइम, जब ये बोल्ट हम लगाएंगे उसी टाइम टाइट कर दीजिएगा, क्योंकि नहीं भूल जाते हैं बहुत लोग, तो खुल जाता है रास्ते में जाते हुए। लगाने के बाद तुरंत इसे टाइट करेंगे हम, क्योंकि यहाँ टाइमिंग से यहाँ कोई मतलब नहीं है, इसे टाइट होना है रूलर को, बाकी यहाँ इससे मतलब है दोस्तों।
टाइमिंग चेन का दोस्तों, टाइमिंग चेन गियर है दोस्तों। जो ये बिंदी लगी हुई है दोस्तों, देखिए एक होल सा बना हुआ है दोस्तों, बिंदी है और यहाँ पे कट है दोस्तों। यहाँ पे देखिए कट रहता है, आप कभी भी खोलेंगे ध्यान दीजिएगा यहाँ पे ये, और इसका डायरेक्शन सीधा होना चाहिए दोस्तों। ये जो टाइमिंग चेन का सॉरी करंट का जो ये काटर लगा हुआ है दोस्तों, काटर, इसका डायरेक्शन एकदम सीधा होना चाहिए इस बोल्ट से दोस्तों, इस बोल्ट से मैच करना चाहिए, ठीक है दोस्तों। इस जो ये बोल्ट बीच में टाइट है, यहाँ से जो है इसका डायरेक्शन सीधा होना चाहिए दोस्तों, ठीक है। और इस टाइमिंग चेन का डायरेक्शन यहाँ पे होना चाहिए। देखिए दोस्तों अपने जगह पे ये भी फिट हो गया, यहाँ के भी जो है बाकी टाइमिंग चेन एकदम सीधा, कुछ करना नहीं दोस्तों। जैसे हम खोल लेते हैं वैसे सारे 8 नंबर बोल्ट है, इसे भी हम टाइट कर देंगे वैसे। दोस्तों यहाँ पे 2 बोल्ट लगेगा, इसे भी टाइट कर देंगे, बहुत कम लूज है, ठीक है दोस्तों। अब देखिए यहाँ पे गैप बहुत ज़्यादा आया हुआ है दोस्तों, एक मिनट पास में दोस्तों, यहाँ गैप जो है बहुत ज़्यादा है। देखिए दोस्तों कभी भी हम टाइमिंग चेन को अब टाइट कर सकते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों यहाँ पे गैप बहुत ज़्यादा है, और पहले वाला जो टाइमिंग चेन लगा हुआ था बहुत ज़्यादा लूज था, थोड़ा सा गैप था दोस्तों, यहाँ पे टच हो जाता इंजन में तो ज़्यादा टाइमिंग चेन टाइट नहीं होती, तो उसकी वजह से जो है आवाज़ आती रहती दोस्तों, ठीक है। तो हम इसलिए नया टाइमिंग चेन डाल दें कि दिक्कत ना आने पाए दोस्तों, उससे पहले ही गाड़ी में ये जो खराबी हो चेंज कर दिया जाए दोस्तों। ये पुश पंप है, यही जो आपको जो दिखा रहा था यही है, अभी से हम लगा के टाइट करेंगे दोस्तों। बाकी स्प्रिंग जो दोस्तों ख़राब नहीं होती कभी भी, स्प्रिंग को हम वैसे ही टाइट कर देंगे जैसे पहले लगा हुआ था। बाकी बोल्ट भी सही है दोस्तों, इसमें कोई दिक्कत नहीं आता जल्दी। नंबर गोटी से इसे हम टाइट कर देंगे, या स्पाइनर हो आपके पास। टाइट हो गया दोस्तों। अभी मत सोचिएगा जो है कि अभी लूज है दोस्तों, इसमें जो है मोबिल जाएगा, ये टाइट हो जाएगा। अभी आपको दिखा रहा हूँ कैसे इसे टाइट करना है आपको। तो आप एक डब्बे में मोबिल नया ले लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि नया मोबिल इसमें डालना ही बहुत ज़रूरी है। जब आप पुराना डालेंगे उसमें कंकड़ रहेगा थोड़ा सा दोस्तों, तो ये दिक्कत करेगा। पंप जहाँ पे छर्रा लगा रहता है दोस्तों, पंप का काम करता है, वहाँ जाके कहीं फंस जाएगा तो काम नहीं करेगा दोस्तों। तो एक काम करना है, आपको नया मोबिल लेना है। नया मोबिल लेने के बाद इसमें हम डालेंगे दोस्तों यहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके, और इस जो पंप है ये यहाँ पे ऐसे थोड़ा सा हम दबाएंगे तो इसके अंदर ये मोबिल जाएगा नए वाला, ठीक है दोस्तों। ऐसे दबाते रहेंगे हम, इसमें मोबिल जाएगा, ठीक है दोस्तों। अभी देखिएगा एकदम पूरा फुल बढ़िया से टाइट हो जाएगा दोस्तों। जब भी टाइमिंग चेन आप डालिए दोस्तों, पूरा फिट करने से पहले आपको यहाँ से मोबिल हल्का से डालने के बाद दोस्तों इसे टाइट करना है दोस्तों। जब टाइट हो जाएगा टाइमिंग चेन दोस्तों, तो कभी भी आपका आवाज़ ये गाड़ी नहीं करेगी उतना, एकदम नए की तरह आवाज़ आ जाएगी दोस्तों। देखिए दोस्तों टाइट हो चुका एकदम, अब इसे आने दबेगा दोस्तों। देखिए दोस्तों ये फुल टाइट हो गया, दोस्तों। देखिए एकदम पंप अपने जगह पे देखिए स्थिर है। ये देखिए जो रबड़ लगा हुआ है दोस्तों, बस थोड़ा सा मूवमेंट ही कर रहा है, रबड़ अपना काम कर रहा है, ठीक है। बाकी ये देखिए जरा भी नहीं दब रहा है, एकदम पूरा बढ़िया से फुल टाइट हो गया। बाकी देखिए टाइमिंग चेन मिलाने का और टाइप सेट करने का ही है तरीका दोस्तों। अब इसे 8 नंबर को हम भूलेंगे नहीं, टाइट करना ज़रूरी है दोस्तों। भूल जाएंगे तो इंजन में आपका जो है नुकसान हो सकता है। आप 70 नंबर स्पाइनर लीजिएगा दोस्तों, यहाँ डाल जो करंट में फंसा के यहाँ से टाइट करेंगे दोस्तों बढ़िया ताकत से। इतना ताकत लगाइएगा दोस्तों ये टाइट हो जाए, टूटने मत पाए। देखिए दोस्तों अब टाइमिंग चेन में ज़रा से भी पल्ले नहीं है दोस्तों, एकदम फुल टाइट हो गया दोस्तों। अभी इस हम चैम्बर को और बाकी मैग्नेट को फिट कर रहा हूँ दोस्तों, आप इस वीडियो में देख सकते हैं दोस्तों। ये जो सारा इसका ऑन पे छर्रा गिर गया था, इसे हम फिट कर देंगे दोस्तों। अब हम फिट करने के बाद आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों,
देखिए दोस्तों ऐसे सिकुड़ जाएगा, तो आपको क्या करना है, इसे पकड़ के थोड़ा सा खींचना है दोस्तों, ये फैल जाए और काम करेगा ये दोस्तों बढ़िया। दोस्तों हमें इसे फिट करने से पहले जो है दोस्तों इस मैग्नेट में हम लगाएंगे, ठीक है दोस्तों। ऐसे पलट कर इसमें हम लगाएंगे, यहाँ पे लगाना ज़रूरी है दोस्तों, नहीं तो फिर ऐसे गिर जाएगा आपका छर्रा, सारा नीचे आ जाएगा दोस्तों। अब फिट करेंगे इसे हम। चलो दोस्तों इसे हम यहाँ पे लगाएंगे। लगाते समय ऊपर भी ध्यान देना दोस्तों और नीचे भी ध्यान देना, इस मैग्नेट पैटर्न में फंसना चाहिए दोस्तों। देखिए दोस्तों यहाँ पे ऐसे हम आराम से फिट कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगा दोस्तों, ठीक है। अब ऐसे छर्रा आपको गिरेगा नहीं बार बार। ये 8 नंबर का जो बोल्ट यहाँ से हम खोले थे पत्ती, इसे भी हम लगा देंगे। आठ नंबर बोल्ट से इसे भी जो सामान लगाएंगे दोस्तों, तुरंत लगाने के बाद हम उसे टाइट करना ज़रूरी है दोस्तों, ठीक है। नहीं कभी कल ऐसा होता है भूल जाते हैं, तो फंसा देंगे दोस्तों इस लोक प्लास से। दोस्तों अभी लग गया दोस्तों। ये वाइसर है मैग्नेट का, इसे वाइसर को हम लगा देंगे। ये 17 नंबर जो नट है दोस्तों, इसे भी हम टाइट कर देंगे। देखिए दोस्तों जैसे हम प्लग पाना लगा के इधर से खोले थे दोस्तों, हमें सेम वैसे ही जो है इधर से टाइट करना दोस्तों। देख सकते हैं आप इस वीडियो में, ठीक है दोस्तों। हम स्पाइनर चाहे हमारे पास गोटी होगा दोस्तों, उसकी मदद से हम इसे टाइट करेंगे दोस्तों, ठीक है। ऐसे फंसाने के बाद यहाँ से टाइट करेंगे यहाँ से। दोस्तों हमारे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए दोस्तों हमारे चैनल को। बाकी छोटी सी बड़ी जानकारी आपको देता रहता हूँ दोस्तों, कृपया करिए हमारे भी ऊपर दोस्तों, आपको भी नॉलेज होगा, जानकारी भी होगी दोस्तों, ठीक है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, हम इसे चैम्बर को फिट करने के बाद अभी आपको दिखाऊंगा, ठीक है दोस्तों। दोस्तों चैम्बर लग गया है, चैम्बर लगने के बाद सारा बोल्ट मैं फिट कर लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ दोस्तों, ठीक है दोस्तों। देखिए दोस्तों सारा बोल्ट 8 नंबर के जितने बोल्ट थे सारे लग गए। लगने के बाद दोस्तों ये गेज लीवर को लगाएंगे। गेज लीवर को टाइट करने के बाद आपको फिर दिखा रहा हूँ अभी वीडियो में आपको। दोस्तों टाइमिंग चेन प्लेट की देखिए जो पैकिंग है ख़राब हो रखी है दोस्तों, फट गया है, तो इसे हम पैकिंग को नया डालना है दोस्तों। इस पैकिंग को हम छुड़ाने के बाद इसे साफ़ कर लूँ, उसके बाद जो है दोस्तों आपको दिखाऊंगा इस वीडियो में। अभी फिट करते समय दोस्तों ये पैकिंग है, इसे हमें लगाना दोस्तों, ठीक है, क्योंकि ये पैकिंग ख़राब हो गया है। यहाँ से मोबिल लीक करेगा दोस्तों, हम ऐसे बैठाएंगे, तो कभी ऐसी गलती आप भी मत करिएगा दोस्तों। इस पैकिंग में जब भी फट जाएगा कोई भी पैकिंग हो, क्लच या मैग्नेट किसी भी का, तो उस पैकिंग को आप नया डालना ही ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि वहाँ से मोबिल लीक करेगा तो मोबिल कम होगा दोस्तों, ठीक है। अभी साफ़ करने के बाद अभी आपको दिखा रहा हूँ इस वीडियो में दोस्तों, ठीक है। दोस्तों देखिए यहाँ से पैकिंग साफ़ हो गया, छुड़ा दिया यहाँ से पैकिंग दोस्तों। छुड़ाने के बाद आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों इस पैकिंग को फिट कहाँ करना है, करके तब फिट करिएगा, ठीक है दोस्तों। देखिए दोस्तों इस पैकिंग को हम यहाँ पहले फिट करेंगे, ठीक है दोस्तों। कभी भी आप लगाइएगा पैकिंग तो पहले इसमें ही फिट कीजिएगा, ठीक है दोस्तों। इसमें पैकिंग फिट हो गया, इसे फिट करने के बाद इसमें हम यहाँ पे लगा देंगे दोस्तों, ठीक है। और लगाते समय आप ध्यान दीजिएगा दोस्तों, देखिए यहाँ पे एक छोटा सा होल है दोस्तों, यहाँ पे एक बिंदी की टाइप है दोस्तों, यहाँ पे ऐसे बीच में आना चाहिए दोस्तों, नहीं तो नीचे ऊपर पड़ेगा तो टूट जाएगा, जो है ये प्लेट ख़राब हो जाएगा दोस्तों। उधर से 10 नंबर बोल्ट से टाइट कर दे रहे हैं दोस्तों, ठीक है दोस्तों। बाकी इधर का काम ख़त्म हो गया दोस्तों। नया मोबिल हम डालने के बाद अभी आपको गाड़ी चालू करके सुनाते हैं दोस्तों। इस वायरिंग को भी लगाना ज़रूरी है दोस्तों अभी, ठीक है दोस्तों, क्योंकि ये भी सॉकेट यहाँ पे लगाना ही है दोस्तों, अभी लगाएंगे। देखिए दोस्तों यहाँ से हम जो है गिलास की मदद से इसे ऑयल गेज को खोलेंगे। खोलने के बाद दोस्तों यहाँ से मोबिल हम नया डालेंगे, ठीक है दोस्तों। दोस्तों गर्म का मौसम आ गया है, तो गर्म के मौसम में जो है दोस्तों हीरो वाला मोबिल काफ़ी पतला पड़ जाता है दोस्तों, तो इसलिए हम हीरो को मोबिल नहीं डालेंगे, क्योंकि वो 10-30 होता है दोस्तों। ठंड के मौसम में जो है आप हीरो के डालिए,
अच्छी बात रहेगा दोस्तों। दोस्तों साफ़ हो गया। यहाँ पे हम डालेंगे दोस्तों इसमें जो है सर्वो का दोस्तों, ये जो आता है देखिए दोस्तों, सर्वो 1 लीटर है दोस्तों। हम जब भी डालते हैं दोस्तों 1 लीटर डालते हैं, क्योंकि 1 लीटर जो है 100 ग्राम दोस्तों फालतू रहता है। तो कभी भी गाड़ी हमारी जब ज़्यादा चल जाती है तो 100 ग्राम फालतू रहता है दोस्तों, उससे कवर कर लेती है गाड़ी। हम लोग बताते हैं 2,500-3 हज़ार चलाने के लिए गाड़ी दोस्तों ज़्यादा चला देते हैं, 4 हज़ार चला देते हैं दोस्तों। उसमें अब जैसे ग्राहक को मौका नहीं मिलता है दोस्तों तो ज़्यादा चल जाती है दोस्तों गाड़ी। देखिए दोस्तों हम सर्वो डालते हैं दोस्तों इसलिए क्योंकि गर्म के मौसम में यहाँ दोस्तों देखिए ग्रेट इसका दोस्तों BMW40 है दोस्तों। और जो हीरो का मोबिल है दोस्तों 10W30 है, काफ़ी पतला होता है दोस्तों। इंजन जो है ज़्यादा झंझना जाती है दोस्तों, आवाज़ करती है, तो हम इसे डालते हैं दोस्तों, बढ़िया रहेगा दोस्तों। ये या आपके पास कास्टाइल मोबिल हो वो डालिए दोस्तों, वो भी बहुत बढ़िया होता है दोस्तों। सबसे नंबर 1 का मोबिल तो कास्टाइल है दोस्तों, क्योंकि वो महंगा पड़ता है ग्राहक को। चलती दोस्तों इतना ही, बाकी इंजन को भी सेफ रखता है, ये भी रखेगा दोस्तों, क्योंकि हम काफ़ी दिन से यही चलाते हैं दोस्तों। और ग्राहक से भी पूछते हैं दोस्तों, जब वो कहते हैं हमारे मोबिल डालिए दोस्तों तो हम वही डालते हैं दोस्तों। बाकी उसके बाद ही आपके ऊपर रहता है दोस्तों कौन सा मोबिल आप डलवाते हैं, कौन सा आप डालते हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, बाकी मोबिल हम डालने के बाद अभी इस वीडियो में गाड़ी चालू करने के बाद आप सुनाएंगे दोस्तों। ठीक है दोस्तों मोबिल मैं डाल चुका इसमें। ठीक है दोस्तों, अब इसकी आवाज़ आपको चालू करके गाड़ी के सुना रहा हूँ दोस्तों। ठीक है, आप ध्यान से सुनिएगा दोस्तों। देखिए दोस्तों इसकी आवाज़ एकदम सही हो गया, नंबर 1 का कोई दिक्कत नहीं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, आवाज़ इसका सही हो गया। पहले बहुत ज़्यादा झंझाट की आवाज़ थी दोस्तों, आप इस वीडियो में पहले सुन सकते हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, बाकी हमारे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए दोस्तों, सब्सक्राइब करिए। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद दोस्तों।